quick Funda, number one tricks and Funda channel. Please subscribe our channel. You get more and more tricks and Fundas videos. Please subscribe. चलिए अभी लेटेस्ट हम चीज सीखते हैं। तो बहुत कंप्यूटर है वर्ल्ड वाइड में और वायरस तो बहुत पकड़ा, हम लिखते हैं फ्री में कैसे हम एंटीवायरस लोड करेंगे। चलिए वो सीखते हैं। वो टोटली फ्री है, आपको कैसे फ्री में एंटीवायरस लोड करें इसके बारे में जानने के लिए हम पहले नेट लगाएंगे, गूगल पे जाएंगे। अभी तो मैं देख रहा हूँ सबसे इजी एंटीवायरस है एंटीवायरस। फ्री में डाउनलोड नहीं करेंगे, हम चलेंगे क्विक हील को जाएंगे जो अच्छा सबसे एंटीवायरस है। टोटल सिक्योरिटी अभी के है, साइड में जाएंगे। देखिए आपको विंडो 10 हो, विंडो 8.1 हो, विंडो 8 हो, विंडो 7 हो, विंडो बीटा हो, विंडो एक्सिस हो, इसको हम डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए हम कैसे उसको फ्री डाउनलोड करेंगे और लोड करेंगे फ्री में। क्विक एक्टिवेशन की कैसे पाएंगे, फिर क्या काम करता है, पहले डाउनलोड करते हैं। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर एक फाइल जनरेट होगा, इसको उसको खोलना पड़ेगा। उसके बाद जो फाइल खुल गया है उसके ऊपर क्लिक करें। इसको रन कर देना है क्योंकि इस मैसेज का विंडो 10 है इसलिए ये मैसेज कर रहा है। देखिए इसके बाद क्या करना है, इसको कौन सा जगह में आप डेस्कटॉप में रखना चाहते हैं या कहाँ पर रखना चाहते हैं यहाँ पर आप चेंज कर सकते हैं। उसके बाद 64 बिट है या इसको चेंज करना चाहते हैं, ऑप्शन यहाँ पर है। यहाँ पर 32 बिट करना चाहते हैं या 64 बिट करना है। ये बाय डिफॉल्ट आपका 64 बिट है इसलिए वो ले लिया। यदि इनके साथ बिट मतलब 32 बिट चाहिए तो यहाँ पर आप चेंज कर सकते हैं। चलिए हमारा 64 बिट है, इसको हम डाउनलोड करते हैं। डाउनलोड बटन करने के बाद प्रोसेसिंग स्टार्ट होगी। देखिए डाउनलोड हो रहा है। मैं इसको क्या कर रहा हूँ, डाउनलोड करके रखा हूँ, इसको मैं डाउनलोड नहीं कर रहा हूँ, मैं इसको डाउनलोड करके यहाँ पर रखा हूँ। ओके, इसको हम लोड करेंगे। ऐसे टाइम चलेगा, अभी यहाँ पर लोड होगा। उसके बाद ये फाइल लगभग 296 MB का फाइल डाउनलोड होगा। उसके बाद अब यहाँ पर इसको हम लोड करेंगे। ये डाउनलोड होने के बाद अब क्लोज कर देना है, ऐसे चलेगा। ये पहले से डाउनलोड कर लिया इसलिए हम डाउनलोड नहीं कर रहा हूँ। तो अभी क्विक का एंटीवायरस लोड करेंगे डेस्कटॉप और या लैपटॉप, जब भी लैपटॉप में लोड कर रहा हूँ। 10 PC 64 बिट है, मैं आपको बताया था तो कैसे डाउनलोड करना। डाउनलोड होगी, डाउनलोड होने के बाद ये फाइल को मैं क्या किया इस फोल्डर में रख दिया। उसको क्या करना है, आपको डबल क्लिक करना है। जब खुल गया इसको डबल क्लिक करना है। इसको क्लिक करेंगे, इसको देखिए
प्रोग्राम रन हो गया। स्कैन करेगा, क्लिक करने के बाद देखिए प्रोग्राम, क्लिक करने के बाद प्रोग्राम रन हो गया है। तो कुछ समय स्कैनिंग करेगा। देखिए ये भी लोडिंग चल रहा था, देखिए लोड हो गया है। यहाँ पर देखिए रजिस्टर नाउ लिखा है, रजिस्टर लेटर लिखा है, और रजिस्टर लेटर करने के बाद ये 1 महीने के लिए आपका फ्री में इंस्टॉल हो गया है। तो कभी भी आप 1 महीने के बाद इसको कर सकते हैं। अब देखिए टोटल सिक्योरिटी लोड हो गया है। इसका जो अच्छा फीचर है लोड हो गया। इसको क्या करना है, एंटीवायरस डेटाबेस अपडेट करना है। ये फ्री ट्रायल इज नॉट एक्टिवेटेड नाउ लिखा है। PCTuner भी काम नहीं करेगा, एक्टिवेट मांग रहा है। इसको क्या करना है, आपको रजिस्ट्रेशन करना है। आपको फ्री ट्रायल इज नॉट एक्टिवेटेड, फ्री ट्रायल इज नॉट एक्टिवेटेड, फ्री ट्रायल यदि करना है तो आपको एक्टिवेट करना पड़ेगा। इसको एक्टिवेट करने के लिए यहाँ पर जाना है, एक्टिवेट लिखना है, नेक्स्ट करना है। आपको जो भी नाम देखो, ईमेल में फिर कंफर्म फंडा, आपका पूरा डिटेल फिलअप करना है। कॉन्टैक्ट नंबर जो भी लिखा उसके बाद कंट्री लिखना है, इंडिया, उड़ीसा या दिल्ली, जो भी लिखना है आपको जिस जगह में। जो भी लिखना है आप उड़ीसा लिखो, जो आपका स्टेट में है। तो आपको तो फ्री का ऑप्शन दिया, दिल्ली ऑप्शनल, तो कहेंगे ऑनलाइन, ऑनलाइन लिखना है। ऑनलाइन नेक्स्ट करें। यहाँ पर ठीक होना चाहिए, नेक्स्ट कर देना। नेक्स्ट ये देखिए आप 25 मई के लिए आप फ्री में लोड होगी वैलिडिटी। तो इसमें आप एंटर कीजिए। जो आप अभी देखिए आपका पीसी सिक्योर हो गया है। रिजर्व करना है, रजिस्टर आपको डाउनलोड करना है। अब जो भी करो फ्री में 1 महीने के लिए आपको फ्री में, जैसे आप फ्री में लोड किया और इजीली हमारा जो टारगेट था, जो हमको पीसी में फ्री में एंटीवायरस लोड करना था, ये हो गया।
इसको हम यहाँ पर ब्राउजिंग कोटेशन है, स्कैन है, सब ये जैसे फुल वर्जन जैसे काम करता है। ये आपको 1 महीने के लिए एक्सेस दे दिया है। तो आपको 1 महीने के लिए कोई टेंशन नहीं, तो आप फ्री में का लोड कर चुके हैं। वैलिड दिखाएगा कब से वैलिड है। ये देखिए ट्रायल वर्जन है 64 बिट है, ये आपका ट्रायल वर्जन। ज़्यादा से ज़्यादा हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें और कोई फंडा का न्यू ट्रिक और न्यू फंडा का वीडियो पाइए। हाँ, आप भूलें मत बेल बटन आइकन को क्लिक कीजिए।